साउंड फील करिएगा। तुझे यार आज मेरी गलियां बसाऊं तेरे संग में लग दुनिया। बुलावे तुझे यार आज मेरी गलियां बसाऊं तेरे संग में लग दुनिया। ना आए कभी दोनों में जरा भी फासले, बस एक तू एक मैं और कोई ना। है मेरा सब कुछ तेरा तू समझ ले, तू चाहे मेरे हक की जमीन तू सांसों में भी नाम तेरा लिख दे। मैं जियूं जब जब तेरा दिल धड़के। आहते विच सिर रख सोएगा, जे मैं नहीं फिर कौन ते फिर कौन होएगा। हो सकता है फील कर रहे होंगे साउंड को आप। काफी डीप बेस है। इधर पीछे से भी आपको दिखा देता हूँ। बढ़ा भी सकते हैं बेस। ये नॉब यहाँ पर दी हुई है, आप देखिएगा, ये देखिए। और एक आप चीज़ आप और नोट करिएगा कि ये जो बेस ट्यूब आती है, ये तो बेस बॉक्स है, तो उसमें आपको यहाँ पर देखिए इसमें एक ऑप्शन और दिया है कि ये फ्रीक्वेंसी सेट करने का, वो उसमें नहीं दिया होता है। इसमें देखिए 3 ऑप्शन दिए हैं, एक आपका गेन का है, एक फ्रीक्वेंसी, एक बास बूस्ट लेवल है। आप देखिए बास बूस्ट लेवल जो सबसे नीचे दिया हुआ है, ये 3rd नंबर पे, ये वाला, इसको मैं इंक्रीज करूँगा तो और इंक्रीज होगा। ये देखिए और डीप हो जाता है बेसिस से, और इससे साउंड और बढ़ जाएगा बेस का। देखिएगा अभी, ये देखिए। बैक सीट पे एक बार दिखाती हूँ बैक सीट।
फील करिएगा बेस का। तेरी बस आती जावे पर तेरी कोई खबर न आवे, दिल मेरा हुन डूबता जावे, बड़ा सताया जो तू मेरा हमदर्द है, जो तू मेरा हमदर्द है, सुहाना दर्द है। बेस ऑफ करता हूँ तब आप सुनिएगा फील। सेटअप पे गए और बेस को यहाँ से फेडर को हमने ये बेस बंद हो गया। ये इसमें जो स्पीकर से आवाज़ आ रही है ये भी पायनियर के ही कॉक्सियल स्पीकर हैं, TS1601IN। उनका भी साउंड काफ़ी अच्छा है। अगर ना भी लगाओ तो 4 स्पीकर ही कार में सफिशिएंट है, लेकिन बेस लवर्स के लिए एक एडवांटेज होता है सबवूफर। देखिए साउंड इसका थोड़ा बढ़ाते हैं भी। याददाश्त भी कितनी अजीब चीज है। किस चीज को पूरी जिंदगी भूलने की कोशिश करो, वो भूलती नहीं। कभी एक छोटी सी चीज याद कर मुझे, तो यादों की तरह तुम्हें वापस मेरी जिंदगी में भेज देती। दिल का दरिया तू सौंप दे। ये केवल स्पीकर की साउंड आ रहा है अभी इसमें बेस ऑन करते हैं ट्यूब सॉरी बेस बॉक्स, तो देखिएगा। फील समझ में आया आप कुछ डिफरेंस? होप आपको आइडिया लग गया होगा। आज मैंने काफ़ी इसमें गाने प्ले कर दिए। हो सकता है कॉपीराइट भी आ जाए, तो हो सकता है डिलीट हो जाए। नहीं होता है तो बेस्ट है, आपको काफ़ी आइडिया लग जाएगा इतना कि किस तरह का साउंड आता है इस WX300A में। और हमारे हिसाब से ये जो इसका बेस बॉक्स है, इसमें एक एडवांटेज ये है कि ये थोड़ा सा आपके बूट स्पेस के लिए भी काफ़ी मतलब कम जगह लेता है, और कभी भी आप इसको निकाल के रख सकते हो। प्लग एंड प्ले है, एक वायर लगती है, वो हटा दीजिए। कभी भी अपना ज़्यादा सामान हो तो अपने घर पे रख लीजिए, और जब वो ज़रूरत पूरी हो जाए तो वापस से इसमें लगा लीजिए। और दूसरी चीज़ इसमें ये चीज़ है कि इसमें जो आप इनका बेस ट्यूब आती है उसमें केवल गेन दिया हुआ है, एक ही ऑप्शन है। इसमें आपका फ्रीक्वेंसी का भी है, और एक और भी है जिससे आप बास बूस्ट कर सकते हैं उसमें। तो ये 3 ऑप्शन उसमें दिए हुए हैं। साथ ही साथ इसका वेट भी बेस ट्यूब से थोड़ा सा हैवी है, और जगह भी कम लेता है। ये 3 चीज़ें इसमें थोड़ी सी मुझको इस बेस बॉक्स को बेस ट्यूब